bing bo tin sustena se taach badde chaati se bamzi mam bing bing bo tin sustena se tin tar hai dili kon kase kon kase kon kase kon kase kon kase kon kase kon kase. So hey everyone, welcome back again to my channel Informatica Hub. I hope you guys are doing absolutely fine. So I would request you all, if you are new to this channel, do subscribe my channel. I make videos regarding college reviews, college experience, interview experiences, technology experiences, switching experiences and more that is related to IT software and colleges. So let's start the video without any bakwas. And if you are new to this channel, kar dena video pasand nahi aaya, do so dislike karna, comment mein batana what you are expecting from this video. So I am here in order to talk on the topic that when actually you get your joining bonus. Actually you get it on your first day, you get it after 1 month, after 3 months, or when actually when. So many of the company that actually give joining bonus to freshers, out of them I'm going to take 2-3 names like Deloitte, like Accenture, like Mu Sigma and all. And Wipro ki bonus ki strategy kuch alag hai jo usne khud structure karke de diya aapko ki kaise kaise aapko milegi unki joining, मतलब उनकी जो joining की design की गई है वो अलग scene है. बाकी ये सारे companies के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, वो आपको कैसे joining बोनस देते हैं एंड हाउ यू कैन मीन्स प्रिपेयर फॉर ऑल दिस कंपनी. तो सबसे ज़्यादा जो ज्वाइनिंग बोनस मिलता है एज अ फ्रेशर लो कोडिंग स्किल्स पे, लो और नो कोडिंग स्किल्स पे, दैट इज गिवन बाय डेलॉइट इन जस्ट योर फर्स्ट मंथ, दैट इज क्रेडिटेड विथ योर फर्स्ट सैलरी, दैट इज 1L फॉर प्राइवेट स्टूडेंट जिनकी पैकेज 7.6 LP है. सो वो आपको जो मिलती है वो फर्स्ट, मतलब आपकी फर्स्ट सैलरी के साथ मिलती है. यू कैन से जब भी आपकी फर्स्ट सैलरी आएगी उसके साथ वो आपको मिलेगी. फर्स्ट सैलरी कब मिलती है अगर उसके बारे में आप डिस्कस करना चाहो तो, अगर आप 15 के पहले ज्वाइन करते हो तो आपको 30th को मिल जाएगी. अगर आप सपोज 21st को ज्वाइन करते हो तो आपकी नेक्स्ट मंथ की 30th को मिलेगी, लास्ट वर्किंग डे को मिलेगी. तो आप भावना को समझ गए होंगे कि अगर मान लो मतलब फर्स्ट हाफ ऑफ द मंथ के बाद ज्वाइन करते हो देन आपको जो फर्स्ट सैलरी है वो एंड ऑफ द फर्स्ट मंथ, लास्ट डे ऑफ द फर्स्ट मंथ नहीं मिलती. और अगर आप फर्स्ट हाफ ऑफ द मंथ को ज्वाइन करते हो तो एंड ऑफ द फर्स्ट मंथ, लास्ट डे ऑफ द फर्स्ट मंथ आपको मिल जाती है. ठीक है, डेलॉइट की जो ज्वाइनिंग बोनस है सबसे ज़्यादा है, दैट इज 1 lakh. फॉरवर्ड एसेंचर की 25,000 है, दैट इज द सेम यू विल गेट विथ योर फर्स्ट पे आउट. ओके, आफ्टर दैट द थिंग इज दैट Mu Sigma की जो सीन है उसकी स्ट्रक्चर कुछ और है, कुछ अलग है. 3 महीने बाद, 1 साल बाद, 1 साल 1.5 साल बाद उस तरह की स्ट्रक्चर करके वो आपको खुद ऑफर लेटर में मेंशन करके दे देंगे. विप्रो की भी स्ट्रक्चर कुछ और है, उनकी कुछ एम्प्लॉय रिटेंशन के प्रोग्राम है. आप ज्वाइनिंग बोनस पकड़ो, 2 साल यहीं बैठे रहो, फिर से ज्वाइनिंग बोनस पकड़ो, 2 साल ऐसे बैठे रहो. तो ज्वाइनिंग बोनस की जो सीन है ये सब कंपनी में कुछ इस टाइप की है. सो बहुत कुछ मैंने कवर करने का कोशिश किया होगा. What should you do means whether if you get a joining bonus can you leave the company or not. Once you accept the joining bonus can you leave the company or not. So I would say you, once you accept the joining bonus there are certain tenure, certain period of time, till then you have to survive in, till then you have to survive or till then you have to be in that industry. If you are not carrying your tenure till that day, it will be like that you have to return your joining bonus. Like Deloitte, if you join Deloitte, you have to be in Deloitte till 1 year, otherwise you have to return that 1 lakh rupees back to the company. In Accenture also, if you are not returning till 1 year, you have to return that joining bonus. So Mu Sigma ki to 4 saal ki scheme hai, Wipro ki bhi waise hi kuch scheme hai. सो आप लोग समझ रहे होंगे कि ज्वाइनिंग बोनस के सीन क्या है अगर आप पकड़ लिए. और भी बहुत सारे कंपनीज में ज्वाइनिंग बोनस है और सब में कुछ ना कुछ सिमिलर टेन्योर पे बंधी रहती है चीज़. ठीक है, ऐसा नहीं है कि आप लेके असाइड हो गए फिर दूसरी कंपनी पकड़ रहे हो वहाँ से भी ज्वाइनिंग उठा ले रहे हो, फिर तीसरी कंपनी पकड़ रहे हो वहाँ से भी ज्वाइनिंग बोनस पकड़ ले रहे हो. इट्स अ काइंड ऑफ अ बोनस बॉन्ड यू कैन से, कि आपकी सैलरी की 1 lakh rupees मतलब CTC की वो काइंड ऑफ पैक कर दे रहे हैं कि अगर आप 1 साल तक रिटेन करोगे तो आपको मिलेगी, अदरवाइज यू हैव टू रिटर्न इट बैक. सो दिस इज द सीन ऑफ ज्वाइनिंग बोनस सैलरी विथ द फर्स्ट रोल आउट. और विप्रो और Mu Sigma के बारे में मैं बताया, वो स्ट्रक्चर आपको देंगे एज पर द रिटेंशन स्कीम, दे हैव यू हैव टू कैरी आउट द थिंग्स. सो दिस इज ऑल अबाउट ज्वाइनिंग बोनस एंड नॉट वेदर यू शुड टेक ज्वाइनिंग बोनस, वेदर यू शुड ज्वाइन द कंपनी विद अ ज्वाइनिंग बोनस एंड नॉट. आई वुड से डेफिनेटली इन फ्रेशर इफ यू आर गेटिंग पीनट, दैट इज अ काइंड ऑफ एन एलमेंट फॉर यू, यू कैन एन्जॉय दैट ज्वाइनिंग बोनस. जस्ट द थिंग इज दैट यस, 1 year bond इज ऑल्सो वेरी कंपल्सरी फॉर फ्रेशर्स.
मतलब एक अच्छा चीज भी है कि आप हेल्दी बॉन्ड है काइंड ऑफ 1 ईयर बॉन्ड, कि आप तुरंत तुरंत से मतलब चेंज ना करो, चेंज करके आप कुछ अमेजोन पालो तो ठीक है। बहुत लोगों को देखता हूँ यार यहाँ से उठते हैं फिर इस सर्विस इंडस्ट्री में जाते हैं, यहाँ से उठते हैं उस सर्विस इंडस्ट्री में जाते हैं, कभी बोलते हैं ये टेक्नोलॉजी पसंद नहीं आ रहा, कभी वो टेक्नोलॉजी पसंद नहीं आ रहा, काइंड ऑफ रैंडम रहते हैं। थोड़ा सा पेशेंस रखो, 1-2 साल का एक्सपीरियंस रहना भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है, बाद में बहुत कुछ मिलने वाला। बट द थिंग इज दैट बहुत लोग के पास पेशेंस नहीं होता। अब हाँ, प्रोडक्ट इंडस्ट्री में चेंज मिल रहा है तो दैट्स वेरी गुड, आई वुड टेल यू उठ के भागो, यू विल गेट लॉट्स ऑफ लर्निंग। कोई अच्छी स्टार्टअप जहाँ लर्निंग टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा इनहेंस वे में, वहाँ पे मैं बोलूँगा हाँ यार उठ के भागो, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। बट सीन कुछ ऐसा है कि एक ही में गैम्बल करने से कोई मतलब नहीं है सीन, काइंड ऑफ, ठीक है। और लोकेशंस के बारे में भी थोड़ा बात कर लेता हूँ, लोकेशंस कैसे आपको मिलते हैं, प्रेफर्ड लोकेशन मिलेगा कि नहीं, हाउ कैन यू गेट योर प्रेफर्ड लोकेशन। सो प्रेफर्ड लोकेशन मिलने के लिए, सी फर्स्ट पार्ट में बोनस की बात किया, सेकंड पार्ट लेट टेक ऑन द प्रेफर्ड लोकेशन। सी लोकेशन मोस्टली कंपनी गिव यू ऑन द बेसिस ऑफ देयर बिजनेस रिक्वायरमेंट, ओके। इट माइट बी लाइक दैट ऑन द डेट ऑफ ज्वाइनिंग यू गेट सम अदर लोकेशन, आफ्टर सम डेज यू विल बी गेटिंग सम अदर लोकेशन एज पर द प्रोजेक्ट्स रिक्वायरमेंट। ऐसा नहीं होता है कि यार मतलब कि आपके मर्जी से लोकेशन मिले, मिलेगा, दे विल ट्राई टू मैप यू, समहाउ ट्राई टू मैप यू, बट इफ इट इज नॉट पॉसिबल ना, इट्स लाइक दैट यू हैव टू एडजस्ट योर सेल्फ, यू हैव टू कन्फिगर आउट एंड टेल योर सेल्फ दैट येस आई हैव टू ज्वाइन वेर एवर दे आर सेंडिंग अस, वेदर इट बी अ चेन्नई, वेदर इट बी अ कोयम्बतोर, वेदर इट बी अ मुंबई, और वेदर इट्स बी अ पुणे और बैंगलोर, एज पर योर प्रेफरेंस यू हैव टू गो। मोस्टली द थिंग इज दैट इनिशियली इट विल बी डिफिकल्ट, आई वुड नॉट सजेस्ट यू टू चेंज योर लोकेशन, बट इन फ्यूचर इफ यू रियली एज अ यंगस्टर यू कैन सर्वाइव एंड एडजस्ट एनी वेयर, ओके, इट्स अ काइंड ऑफ एन एक्सपीरियंस फॉर यू आर ऑल्सो, बट इज इफ रियली देर इज मैटर ऑफ कंसर्न यू कैन पुट अप योर हेल्थ इश्यूज, हेल्थ लेटर्स एंड ऑल, दैट कैन गिव यू लिटिल बिट ऑफ रिलैक्सेशन दैट यू विल बी गेटिंग एंड टैग टू अ प्रोजेक्ट दैट इज रिलेटेड टू एंड प्रेफरेंस टू योर लोकेशन एंड ऑल। बट येस इफ नॉट लाइक दैट आई वुड से यू ट्राई टू गेन एन एक्सपीरियंस वेर एवर यू आर गेटिंग योर फर्स्ट चांस, डोंट ट्राई टू मैश अप द थिंग्स इन अर्ली स्टेज, बिकॉज 2-4 महीना 5 महीना बर्बाद करके बस एक्सपीरियंस लॉस्ट होते जाएगा और ज़्यादा कुछ मिलेगा नहीं। सो लोकेशन यू विल गेट, एंड बहुत सारी कंपनीज आपको एकदम प्रेफर्ड लोकेशन देंगे, लाइक डेलॉइट, आप भर दो वही आपको आएगा, मोस्टली आई हैव सीन। अब देयर आर एक्सेप्शन ऑलवेज देयर, बट यस मोस्टली यू विल गेट इन रैंडम अदर सर्विस इंडस्ट्री, ऐसा नहीं होता रैंडमली लोकेशन आते हैं, दे ट्राई टू कंसिडर, बस मोस्टली दे देते हैं कुछ भी जो उनके मन करे या फिर जो उनको लगे कि ही उनको देना चाहिए, काइंड ऑफ वो दे देते हैं। आई होप बहुत सारी चीज़ मैं लोकेशन और बोनसेस के बारे में कवर किया हूँगा। और हाँ चलो लोकेशन पे बात किया तो रीलोकेशन बोनस भी बहुत सारी कंपनीज देते हैं इफ़ यू आर चेंजिंग फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, मतलब लीव ड्राइवर अलाउंसेस सब सब मिलेगा आपको, उसके लिए कोई चिंता नहीं है। बाकी बहुत सारी चीज़ मैं कवर करने का ट्राई किया, आई होप आपको बहुत सारा आइडिया मिला होगा और बहुत सारे मतलब इनपुट्स मिले होंगे यहाँ तक के लिए। आई होप यू गाइज मतलब कुछ इन्फॉर्मेशन मिला होगा। इफ़ यू थिंक दैट दिस वीडियो वॉज सम गिविंग यू सम इन्फॉर्मेटिव इनपुट्स, डू सब्सक्राइब, डू लाइक एंड डू कमेंट इन द कमेंट बॉक्स। इफ यू ऑल्सो थिंक दैट आई एम डूइंग बकवास इट इन फ्रंट ऑफ यू, डू ऑल्सो कमेंट दैट, बिकॉज इफ आई एम लूजिंग माई एनर्जी आई वॉन्ट सम इनपुट इन, सो आई वॉन्ट दैट यू गेट सम इनपुट यार, आई वॉन्ट सम यू गेट सम इनपुट, ओके। आई एम नॉट वॉन्ट टू वेस्ट माई एनर्जी ऑल्सो एंड नॉट योर time also. So till then I hope you guys enjoyed my video. I hope all the things go good for you. All the best for all your upcoming interviews, placement time and onboarding process. Tab tak ke liye bye, take care, we'll meet you soon with a new informative content. Bye bye, take care, bye bye, take care.